സോമേശ്വരം നദിയിലെ വാട്ടർഫോൾസ് ആണ് കാണുന്നത്. രണ്ട് മൂന്ന് ദിവസത്തെ മഴ പെയ്തതിൻ്റെ വെള്ളമാണ് ഈ വന്നുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. ഗോദാവരി നദി. ഭയങ്കരമായിട്ട് വെള്ളം വന്നുകൊണ്ടിരിക്കുന്നു. बहुत ज्यादा पानी आज। हाँ बहुत ज्यादा है। कल परसों इससे भी ज्यादा हो सकता हाँ हो था। जाएगा, कल परसों तो ज्यादा होगा। हाँ ज्यादा हो गया यहाँ तक होगा। आया हाँ होगा। उधर तक भर गया होगा। इतना दिखाई दे रहा है ना ऊपर पानी आया। हाँ हाँ ये लेवल तक जाता हाँ है। लेवल पे जाता है। आप किधर से? नासिक से है क्या? हाँ नासिक से इधर। बारिश में आ नहीं सकते इधर। पूरा नहीं स्लिप नहीं स्लिप बारिश है में ना, इधर आ नहीं सकते ना, पूरा स्लिप है ना इधर पूरा। आने नहीं देते, उधर से अच्छा। उधर तो बंद किया है वो, हाँ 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 उधर रहते हैं ना वो। हाँ अच्छा अच्छा हाँ वो बंद किया है। अच्छा।